आपने रोड रोलर तो जरूर देखे होंगे। रोड कंस्ट्रक्शन के दौरान इन्हें यूज किया जाता है, पर आज जो रोलर हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे आपने आज से पहले शायद ही कभी देखा होगा। ये देखिए, इस रोलर मशीन का नाम है इम्पैक्ट रोलर और आप देख सकते हैं इसके व्हील्स गोल नहीं हैं, कुछ इस आकार के हैं। इस मशीन को सड़क को मजबूती देने के लिए यूज किया जाता है। जब इस रोलर को सड़क पर डाली गई मिट्टी के ऊपर चलाया जाता है तो इसके व्हील्स मिट्टी को काफी फोर्स के साथ अंदर ढकेल देते हैं, जिससे सड़क का बेस बहुत ही स्ट्रॉन्ग और सॉलिड हो जाता है। तो कैसा लगा आपको ये रोलर? क्या आपने आज से पहले इसे कभी कहीं देखा है? कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और इसी तरीके के मजेदार फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल एसएस के मोटिवेशन को जरूर सब्सक्राइब करें। बाय बाय।